दोस्तों ये लड़का मजे से इस प्लास्टिक के अंदर हवा भर रहा होता है, तभी ये लड़की देख उसे तुरंत मना कर देती और जल्दी से भाग कर आती और इस लड़के को एक वीडियो दिखाने लगता है, जिस वीडियो में दिखाया जाता है मार्केट में एक ऐसा टेप आ गया है जिसकी मदद से हम लोग टेप से ही गुब्बारे को बना सकते हैं। लेकिन मेरे तरह इन दोनों को भी इस वायरल वीडियो पर यकीन नहीं होता, तो इसी चीज का पर्दाफाश करने के लिए ये लोग भी मार्केट से उसे टेप को खरीद के लिए आता है और ट्राई करने के लिए उसका एक छोटा सा टुकड़ा काट कर एक पाइप के आगे लगा देते हैं। क्या दोस्तों वीडियो में दिखाया अनुसार होगा आज इन दोनों का पोपट होने वाला, लेकिन उसे देखने से पहले अगर तू महादेव का सच्चा सेवक है तो फॉलो करके कमेंट में हर हर महादेव लिख देना। ऐसा करते ही सपने में सत सत महादेव दर्शन देंगे। अरे दोस्तों ये तो कमाल हो गया, टेप से तो सच में गुब्बारा बन गया।